अरे ये लैंड रोवर डिफेंडर एक्टा P635 नहीं, ये तो एक स्पोर्ट्स कार का सपना है। अंदर झांकिए, लेजर कट लेदर सीट्स जिन पर बैठते ही दिल बोल उठे, और हर टच पर हीटिंग, हर मोड पर कूलिंग, ये सीट्स आपको बैठने पर मजबूर कर देंगी। सुन रहे हो? 635 हॉर्स पावर की दहाड़, जैसे कोई शेर गरज रहा हो। और रात को एडवांस लाइट्स की जादुई चमक, जैसे किसी सुपर हीरो मूवी का सीन। क्या यही प्रीमियम लग्जरी नहीं? देखते रहिए, लाइक दबाइए और रोड रील्स शॉर्ट्स को सब्सक्राइब कीजिए।